सब्सक्राइब करें डॉक्टर मासूम करीम चैनल को और बेल आइकन को दबाना ना भूलें लेटेस्ट अपडेट के लिए। और माय सेल्फ डॉक्टर मासूम करीम, आपको मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो बात करेंगे खांसी के बारे में, कॉफ के बारे में। दोस्तों, अगर आपको खांसी की समस्या हमेशा होता है या दोस्तों देखा जा सकते हैं आपको जो क्रॉनिक कॉफी की समस्या है, बहुत दिनों से आपको जो खांसी की समस्या में आप मुब्तला है, तो दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे जर्मन होम्योपैथी मेडिसिन के बारे में जो खांसी के लिए बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं, अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर लीजिए, क्योंकि मैं रोजाना इस तरह की हेल्थ रिलेटेड और नॉलेजेबल वीडियो हमेशा डालते रहते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज के वीडियो में जिस मेडिसिन के बारे में बात करेंगे वो मेड इन जर्मनी की मेडिसिन, डॉक्टर रेकॉय की आर सीरीज की मेडिसिन R9। दोस्तों, R9 जो है ये बहुत ही इफेक्टिव कॉफ ड्रॉप्स है। अगर आपको क्रॉनिक कॉफिंग की समस्या है, बहुत दिनों की खांसी की समस्या है, या आपको जो है खांसी हमेशा समस्या होते रहते हैं, सर्दी के मौसम में दोस्तों बहुत ज़्यादा खांसी की समस्या देखा जा सकते हैं, सर्दी की समस्या बहुत देखा जा सकते हैं। दोस्तों, उसको ठीक करने के लिए R9 जो है ये बहुत इफेक्टिव काम करते हैं। दोस्तों, अब बात कर लेते हैं R9 में कौन सी मेडिसिन मिलाया गया है जो खांसी को ठीक करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। साथों साथ लेने की तरीका के बारे में बताएंगे, कीमत के बारे में इसके बारे में फिर बताएंगे। दोस्तों, सबसे पहले जो R9 में जो मेडिसिन मिलाया गया है वो है दोस्तों बेलेडोना। अगर आपको जो है बहुत ज़्यादा खांसी की समस्या है, खांसी हमेशा होते रहते हैं, खांसी के कारण आपको जो है चेहरे पर लालपन आ जाता है, इतना ज़्यादा खांसी होता है, तो दोस्तों बेलेडोना बहुत इफेक्टिव काम करता है। दोस्तों, इसमें डाले गए ब्रायोनिया। अगर खांसी के साथ साथ अगर आपको जो आपके जो चेस्ट में बहुत ज़्यादा दर्द की समस्या है आप देखते हैं, तो दोस्तों उस टाइम जो है ब्रायोनिया बहुत इफेक्टिव काम करता है। साथ दोस्तों अगर आप डॉक्टर हैं तो दोस्तों अगर चेस्ट पेन की समस्या हो खांसी के वक्त, तो दोस्तों आप ब्रायोनिया को यूज़ कर सकते हैं। ब्रायोनिया एक बहुत ही इफेक्टिव काम करने वाला मेडिसिन है। बहुत ज़्यादा खांसी हो, खांसी के साथ चेस्ट पेन के लिए ब्रायोनिया दोस्तों जाने माने मेडिसिन है। दोस्तों, आप बात कर लेते हैं तीसरा मेडिसिन जो इसमें मिलाया गया है, सबसे ज़्यादा काम करने वाले मेडिसिन हो ड्रॉसेरा। दोस्तों, अगर आपको है रात में बहुत ज़्यादा खांसी की समस्या हो, जब भी आप बिस्तर में सोते हैं या तकिया पर अपने दोस्तों अपने सर रखते हैं तो खांसी बहुत ज़्यादा बढ़ जाते खांसी की समस्या, तो दोस्तों ड्रॉसेरा जो है बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। दोस्तों, इसमें मेडिसिन मिलाया गया है ईपिका का। अगर आपको जो है खांसी की समस्या बहुत ज़्यादा है, साथ में दोस्तों खांसी का अगर आपको उल्टी आना शुरू हो जाते हैं, इतना ज़्यादा खांसी कि आपको जो उल्टी आना शुरू हो जाते हैं, तो दोस्तों उस टाइम ईपिका एक बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। दोस्तों, इसमें मिलाया गया स्पॉन्जी। अगर खांसी के वक्त जो है अगर आपको जो अंदर से घड़घड़ाहट के शब्द आते हैं, घड़घड़ाहट टाइप के एक आवाज़ आते हैं जो जब भी आप खांसते हैं तो बहुत ज़्यादा उसमें घड़घड़ाहट पाया जाते हैं, तो दोस्तों उस टाइम स्पॉन्जिया बहुत इफेक्टिव काम करते हैं। क्रॉनिक कॉफिंग के लिए स्पॉन्जिया एक बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। अंदर से जो है बलगम निकालने के लिए स्पॉन्जिया एक बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। दोस्तों, इसमें जो मेडिसिन मिलाया गया है वो है स्ट्रेक्चर पाल्मोनिया। दोस्तों, ये जो मेडिसिन है अगर सर्दी के साथ साथ खांसी की समस्या हो, तो दोस्तों स्ट्रेक्चर पाल्मोनिया जो है ये बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। सर्दी के साथ साथ खांसी को ठीक करने के लिए बहुत ही जाने माने मेडिसिन है। दोस्तों, बात कर लेते हैं इसके लेने की तरीके का। अगर आपको जो एक्यूट कंडीशन हो खांसी, दोस्तों अगर आपको जो अचानक से खांसी की समस्या हो, तो दोस्तों जो है आप हर 1 घंटे में इस मेडिसिन को ले सकते हैं। 10 बूंद करके आपको जो है थोड़ा सा पानी के साथ मिला के आपको ये मेडिसिन को हर 1 घंटा में लेना चाहिए। तुरंत से जो खांसी की समस्या को ठीक करने के लिए बहुत ही इफेक्टिव काम करता है। अगर आपको जो क्रॉनिक कंडीशन है, बहुत दिनों से खांसी की समस्या है, तो आप दिन में 4 मरतबा लीजिए, 10 से 15 बूंद करके पानी में मिला लीजिए, थोड़ा सा पानी के साथ पी लीजिए। ये जो है क्रॉनिक खांसी के लिए भी बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। अगर बच्चे हैं तो दोस्तों बच्चे को जो है 5 से लेकर जो है 10 ड्रॉप तब दीजिए, थोड़ा सा पानी के साथ बच्चे को जो है खांसी से मुक्त करने के लिए ये मेडिसिन बहुत ही इफेक्टिव काम करते हैं। दोस्तों, इस मेडिसिन की जो कीमत है लगभग 220 रुपये से 235 के अंदर हर बड़े मेडिसिन सबको में जो इस मेडिसिन आपको मिल जाएगा, जो कि बहुत ही इफेक्टिव काम करने वाला मेडिसिन है, मेड इन जर्मनी की मेडिसिन।
तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिए, साथ साथ दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को भी दबा दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप खुश और मस्त रहिए।